الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا نال رل کے لٹیاں بہاراں میں قرآن دے ہر سپارے توں صدقے میں قرآن دے ہر سپارے توں صدقے ہویا جس تے نازل اس پیارے توں صدقے جے قرآن دے نال دلوں پیار پاویں اے قرآن دے وچ منافع ہزاراں ہر قسم دیاں حمداں ثناواں بڑائیاں کبریائیاں بادشاہیاں شہنشاہیاں یکجائیاں اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات اقدس دے واسطے جو کل کائنات دا خالق مالک رازق داتا مشکل کشا اور حاجت روا ہے مختصر جامع حمد و ثنا تو بعد ریت دے ذرات نالوں بھی زیادہ پانی دے قطرات نالوں بھی زیادہ ذہن دے تصورات نالوں بھی زیادہ انگنت لا تعداد بے حد و حساب درود و سلام آقا دو جہاں امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین امام المزنفین امام الشافعین امام المجاہدین امامنا فی الدنیا و امامنا فی الآخرہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دی ذات گرامی دے واسطے حضرات گرامی قدر اللہ رب العالمین دا بہت بڑا احسان اور شکر ہے کہ جس خالق کائنات نے سانو ساریاں مخلوقاں وچوں اعلیٰ افضل بہتر مخلوق اشرف المخلوقات دے اندر پیدا فرمایا پھر اس خالق کائنات دا کیوں نہ شکر منائیے جس خالق کائنات نے ساریاں امتاں وچوں اعلیٰ افضل بہتر امت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر پیدا فرمایا لوگو اس خالق کائنات دا احسان ہے جن نے ساری کائنات وچوں اعلیٰ
बाला सच्चा सानू रहबरो रहनुमा पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए। लोगो फिर उस खालिक कायनात का क्यों शुक्र ना मनाइए जिस खालिक कायनात ने सारिया किताबा विचू आला अफजल बेहतर किताब कलामुल्ला कुरान की शक्ल अंदर इस उम्मत नू अता फरमाया। और असी लोग साड़ी बद नसीबी है असी कुरान दे आन दा मकसद नहीं समझ सके। असी समझिया कुरान आया है कुरान कसम उठान वास्ते आया। असी समझ बैठे कुरान दे आन दा मकसद बेटी नू विदया करन लगे सिर ते रख के विदया करी दे। असी समझ बैठे कुरान दा अदब कुरान दा तकद्दस इतना है कि इस कुरान नू अच्छे गुलाब दे अंदर बंद करके जनाब ऊंची जगह ते इनू बंद करके रख दिता जाए। लोगो असी समझ बैठे कि कुरान ए तवीज वास्ते आया कुरान नू लटकाया जाए कुरान दे तवीज बना के किसे दे गिरेबान अंदर किसे दे बाजू दे नाल बंधवाया जाए। अल्लाह दी कसम सुनो कुरान सारा दा सारा गले दे अंदर लटका के फिर दे रवो अगर शिफा है कुरान दे अंदर लटकान दे नाल नहीं छल्लियां दे अंदर नहीं कड़ियां दे अंदर नहीं चादरां चढ़ान दे अंदर नहीं। हजरात कुरान शिफा आया कुरान नू अल्लाह ने शिफा बनाया। लोगो लमकाया कुरान शिफा नहीं जे बनदा कुरान शिफा बनेगा अगर तेरी जुबान दी जीनत कुरान बन जाए। कुरान शिफा तद है अगर तेरी रूह दी ग़िज़ा कुरान बन जाए। कुरान शिफा तद है अगर सुबह शाम दे तेरी जुबान ते कुरान जारी हो जाए। लोगो कुरान पढ़िया शिफा मिलती है कुरान नू अपनी जुबान दी जीनत बनाया शिफा मिलती है। अल्लाह का वादा सच्चा वादा है अल्लाह का हुक्म सच्चा हुक्म है एदे अंदर कोई शक शुबे की गुंजाइश नहीं। असी तरीके अपने अपना ले असी समझ नहीं बैठे मर्जियां अपनिया कर लिया ने इस करके घाटे दे अंदर हाँ नुकसान दे अंदर ने। आइए लोगो खालिके कायनात ने ऐलान फरमाया कि लोगो ऐ कुरान नू मैं शिफा बना के नाजल फरमाया ते कुरान नू पढ़िया शिफा मिलनी है। अल्लाह दा कुरान है पंद्रवा पार है सूरत का नाम सूरह बनी इसराइल अठवा रुकुए खालिके कायनात ऐलान फरमा रहे ने। अल्लाह फरमांदे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद तुहाडा दुरूद पढ़िया मुंह मिठा हो जाना चाहिए जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कलबे अतहर ते खालिके कायनात दे कुरान दियां बारिशां ने। आइए लोगों ज़बाने नबूवत हरकत दे अंदर आइए अल्लाह दे कुरान दियां तिलावतां आमीना दे दुर्रे यतीम ने बयान कीतियां ने तिलावतां फरमाइयां ने। अल्लाह फरमांदे ने वानु नज़िलु मिनल कुरआन मा हुआ शिफा व रहमतुल्लिल मुमिनीन वला यज़ीदुज़्ज़ालिमीन इल्ला खसारा। एक और मुकाम में सूरत दा नाम सूरह यूनस है अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहन्नासु कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफाउल लिमा फिस्सुदूर व हुदा व रहमतुल लिल मुमिनीन पाक दा कुरान
शिफा बन के आया है। अज दी मुलाकात दा सबक अपने गले दा हार बना के मथे दा चुमर बना के ले जाया जे। लोगो कुरान पढ़े शिफावां मिलदियां ने, ए कुरान पढ़े जिस्म दी शिफा है, ए कुरान दियां तिलावत करें रूह दी शिफा है। मैं दसना कुरान जिस्म दी शिफा बन के आया है, मैं दसना कुरान रूह दी शिफा बन के आया है। लोगो सहीहुल बुखारी और मुस्लिम दी हदीस है, तुसी बेशुमार वरा सुनिया होएगा, नबी मुकर्रम दा एक सहाबी हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन अल्लाह दे नबी दे सहाबा दे नाल सफर कर रहे ने, एक बस्ती दे अंदर पहुंचे। उस बस्ती वाले दे सामने तकरार कीता, असी मुसाफर हां, असी मेहमान हां, खाने दी तलब है, हजरात रिहायश दियां लोड़ां ने, इन्हां ने रात ठहरन नहीं दिता। इस बस्ती दे बाहर खैमे लगा लेंदे ने। अल्लाह पाक दियां करनियां कैसियां होईयां, अल्लाह पाक दियां आजमाइशां कैसियां आईयां। लोगों जिस वक्त बंदे अल्लाह ते तवक्कल करके यकीन कर लेंदे ने, अपने मामलात अरशां वाले रब दे सुपुर्द कर देंदे ने। लोगों अल्लाह ऐसे बंदियां नूं साया नहीं जे करदा। इन्हां ने बस्ती दे बाहर पड़ाव पाया है, पता चलिया इस बस्ती दा जेड़ा चौधरी है, बस्ती दा लंबड़दार है, उन्हों किसे जरीले जानवर ने डस लिया है। ये सारे दे सारे आंदे ने, यार ऐ जेड़े मुसलमान ने, इन्हां दे कोल ऐसा कलाम मौजूद है, इन्हां दे कोल ऐसी कोई किताब मौजूद है। ये कलाम पढ़ते ने, अल्लाह हर बीमारी तो शिफावां अता कर देंदे ने। लोगों मैं दसना चाहना, इन्हां गैर मुसलमान दा यकीन ते ईमान है, अल्लाह ने कुरान अंदर शिफावां रखियां ने। अज तेरा मेरा यकीन कोई नहीं, असी जनाब दरबारां ते जाके अपनी नजरों नियाज पेश करने आ, असी छल्ले पाने आ, असी कड़े पाए फिरने आ, डोरियां बनी फिरदे आ। हजरात तेरा मेरा यकीन किते अल्लाह दे कुरान ते आ जाए ना। अल्लाह पाक दा वादा सच्चा वादा है, लोगो इन्हां दा यकीन ऐसा है, ए नबी दा सिहाबी है, नबी दा परवाना है। लोगो इन्हां ने कुरान नूं अरबरकियां दे अंदर तह ला के तवीज बना के लमकान नूं नहीं दिते, बाजू ते बन्नन नूं नहीं दिते, बल्कि अपनी जुबान नूं हरकत दे अंदर ले आंदे ने। आंदे ने मैं पढ़िया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन। सूरतुल फातिहा समझ नहीं सके, असी समझिया ए नमाज दा हिस्सा है, नमाज दा की महदूद है। लोगो मेरे सोने नबी दी सच्ची जुबान ने आख्या है, ए सूरतुल फातिहा ए सूरतुल शिफा है। लोगो अगर कोई बंदा बीमार है, ला इलाज, इन्हां डॉक्टरां ने कह दिता है अपनी जुबान दा विरद सूरत फातिहा बना लवे। अल्लाह दी कसम है, असी अपने अखां नाल वेखे ने, ए लोग जिन्हां नूं डॉक्टरां ने जवाब दे दिता है, मेरे बुजुर्ग हजरत कारी फरीद साहब, दुआ करो बीमार ने अल्लाह शिफा अता फरमा दे। कबूलियत दियां घड़ियां ने, जरा दिल नाल दुआ कर दो कि अल्लाह मेरे बुजुर्ग मेरे वालिद मोहतरम कारी फरीद साहब बीमार ने अल्लाह शिफा अता फरमा दे। अल्लाह जिन्हें भी बीमार ने शिफा अता फरमा। इन्हां दे कोल ना एक आउण वाला आया, आंदा है हजरत साहब मेरे गुरदियां दे अंदर पथरियां ने, मैं बड़ा ही परेशान हाँ, मैनू हर पासों जवाब मिलता जा रहा है, मैं लाहौर तक चला गया, मेरा इलाज कोई नहीं। यार मैं इन्हां दी जुबान तू अल्फाज सुने, आंदे ने ऐ मेरे पुत्र तू कुरान पढ़िया कर, शिफावां मिल जाणगियां। ऐ बंदा
लड़ाई उखड़िया उखड़िया है, यकीन कोई नहीं तवक्कल कोई नहीं। लोगों मैं मौजूद सा मेरे बुजुर्गों की जुबान तो निकले ए कुरान तर्जमे वाला ले आंदा गया। इस कुरान नु खोल के सूरह हशर दिया आयतां कढ़िया ना आंदे ने पुत्रा तिलावत कर लौ अनजल्ला हाजल कुरान अला जबलिल्ला रअईतहु खाशियं मुतसद्दियं मिन खशियतिल्ला। अल्लाह फरमांदे ने असी कुरान नु पहाड़ां ते नाजल कर दे, ए पहाड़ रेजा रेजा हो जांदे। यार आखिया तू ते 8 एम दी 5 एम दी पत्थरियां लैके परेशान है, ए कुरान ते पहाड़ां नु रेजा कर देन वाला। हजरात जे 21वें पारे पहुंचे आए मुसलसल कुरान पढ़दा जांदा है, आंदा 21वें पारे पहुंचे आवां मेरे घर वालिया ने जोर दिता तू इस बीमारी का इलाज क्यों नहीं करवांदा। ए रिपोर्टां करवाइयां ने मठियाई दा डब्बा लैके पहुंचे आए, आंदा हजरत साहब 1 महीना पहले डॉक्टर ला इलाज कहंदे सन, अज कुरान पढ़दियां पढ़दियां 21वें पारे ते पहुंचिया वा। रिपोर्टां करवाइयां ने अल्लाह ने मुकम्मल शिफावां ही अता कर दितियां ने। आइए लोगों क्यों शिफा ना मिलदी। वानु नज़िलु मिनल कुरान मा हुआ शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनी। कुरान जिस्म वास्ते शिफा बन के आया। ए लोगो एक हस्पताल दा तारफ ऐसा मुतारफ है, उन्होंने एक कमरा बनाया है, मुल्क दा नाम मैनू याद नहीं, मैं वीडियो अपनी अखां दे नाल वेखी है। इन्होंने कमरा बनाया है, ओ मरीजां दा दाखिला कर दे ने लोगो, जिन्हां नूं डॉक्टर जवाब दे देंदे ने। इन्होंने LCD लगा के कुरान दियां तिलावतां लगाईयां ने। यार मैं इन्ना कन्ना नाल सुनिया है अखां नाल वीडियो देखियां ने। आंदे ने कई मरीज कुरान सुन सुन के ला इलाज मरीजां नूं, अल्लाह ने कुरान दी वजह नाल शिफावां ही अता कर दितियां ने। और क्यों ना शिफावां मिलन। वानु नज़िलु मिनल कुरानी मा हुआ शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनी। लोगों इस कुरान नाल अपना ताल्लुक कायम कर लो, इस कुरान नू अपनी जीन जबान दी जीनत बना लो, अपनी सुबह दा आगाज अल्लाह दे कुरान दी तिलावत दे नाल करया करो। जेड़ा बंदा कुरान खुलूस नीयत दे नाल पढ़दा है अल्लाह दे जुम्मे ते अल्लाह दी हिफाजत अंदर आ जांदा है। और नहीं लोड़ा तेनू किते जान दियां, नहीं लोड़ा तेनू ढेरियां ते पेशानियां चुकान दियां, ऐ नहीं लोड़ा तेनू टोरियां बनन दियां छल्ले ते लछे पान दियां। लोगो कुरान तू पढ़ना शुरू कर दे, ऐ बीमारियां तू शिफावां अर्श वाला रब अदा कर देगा। आइए लोगो मैं दस्या है वे कि ऐ कुरान जिस्म दी बीमारियां दी शिफा है, हुण मैं दसना चाहना लोगो ऐ कुरान रूह दी भी शिफा बन के आया है। ऐ जिदी रूह बीमार है ए भी मरीज ला इलाज है, एदा इक्को ही इलाज है ओ अल्लाह दा कलाम है। लोगो कुरान कसरत नाल पढ़िया करो, ऐ जिवें जिस्म दी गजा असी सुबह दोपहर शाम खाने खाने हाँ, एवें रूह दी गजा रूह दी खुराक अल्लाह ने कुरान मजीद नूं बनाया है। इस बीमार रूह नूं अगर शिफा
वजीफावां दी लोड़ है। लोगो इनू कुरान दियां आयतां दे इंजेक्शन लगाया कर, इनू कुरान दे सिपारियां दियां गोलियां देया कर। अल्लाह इस रूह नू शिफावां अता कर देणगे। एक फुजैल बिन अयाज रहमतुल्लाही अलैह अल्लाह दा वली गुजरे आए, अपनी दास्तान अपनी सारी कहानी एक किताब दे अंदर नकल करके ईमान वाले मोमन बंदियां दे ईमान नू ताजा कर दे। आंदा लोगो मैं एक दौर सी, अपने दौर दा डाकू ते लुटेरा कहलाया जांदा सी। ए लोग डर दे मगरब दी नमाज तू बाद मेरे इलाके दे अंदर दाखिल नहीं सी होया कर दे। आंदे ने लोग हनेरा छाण वाले, तुसी जान दे ओ फुजैल डाकू दा इलाका है, एदे तू पिछे पिछे पड़ाओ पा लवो। अगर ओदे इलाके दे अंदर दाखिल हो गए फिर जान नू भी खतरा होएगा, माल नू भी खतरा होएगा, लोगां दे अंदर इतनी दहशत, एदे डाकू दियां दहशतां में। आंदे ने एक वेला आया, मर्जियां मेरे खालिक दियां ने, मर्जियां मेरे मालिक दियां ने। अल्लाह जिन्हों चावे हदायत दियां दौलतां नसीब कर दे। लोगो एक वेला आया, आंदा कई दिन बीत गए, मेरे इलाके दे अंदर कोई काफला नहीं गुजरिया, मैनू भुख ने बड़ा सताया, मैं इरादा बनाया इस घर दी रैकी पिया करना वा। ए पिछली रात दा टाइम होएगा, मैं इस घर दे अंदर दाखिल होके एदा माल लुट लवांगा। लोगो इरादा बन गया, तैयारियां कर लईयां ने। ए पिछली पैर दा टाइम है, पिछली रात दा टाइम है, तहज्जुद दियां कड़ियां करीब आ गईयां ने, अरशां वाले रब दियां सदावां भी आ रहीयां ने। आंदियां ने मैं जिस वक्त इस मकाम दी छत ते चढ़िया, मेरे कन्ना विच अल्लाह दे कुरान दियां आवाजा पै रहीयां ने। एक बीबी अल्लाह वाली तहज्जुद दे वेले मुसल्ला बिछाया ते किड्डे दर्द नाल कुरान पढ़दी है। इन्हां आयतां ते पहुंची ना आलम यानी निल्लाजीना आमनु अन तखशा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। दुआ कर अल्लाह तहज्जुद वेले उठ के कुरान पढ़ना नसीब फरमा दे। और लोगो बाबा जी बड़ा ही प्यारा नक्शा खिंचदे ने, गल समझा गए ने। आंदे ने बाबा लज़ती रात कया में अंदर बाबा कोटनी पाक कलाम अंदर, और नशे बाबा नी इस जामे अंदर एक साकी दे प्यास बुझाने नू। ओ बालज़ती रात कलोने दी, बालज़ती रात कलोने दी, हाथ बन के कैदी होने दी। ओ प्यारे रब दे अगे रोने दी, वा सदके ए सुरबाने नू। ओ सिर डिगदाई, आ 209 चक वाले आ, सिर डिगदाई जदों जमीन उते पवे कसर जा अरशे बरीन उते। ए दिख लैन फरिश्ते मुबीन उते, तेरी पाक जबीन झुकाने नू। आइए लोगो तहज्जुद दियां कड़ियां ने, ए बीबी कुरान पढ़ दिए, अलम यानी निल्लाजीना आमनु अन तखशा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। ए कुरान दियां आयतां ने
कन्ना दे राव नग के ऐस रूह दे ऐस दिल दे आखरी पर्दे ते जाके छोटा कीतियां ने ऐ फुज़ैल बिन अयाज़ां दे ने मैं छत ते खड़ा कंबना शुरू कर दिता है मैनू इंज लगा जिवें किसे ने मेरा गिरबान पकड़ के मैनू झंझोड़िया फुज़ैल की गल अपने रब नू भुल गया है फुज़ैल मौत भी आन वाली आ फुज़ैल कयामत भी आने वाली है ऐ फुज़ैल दुनिया दे चंद टगियां पिछे अपनी आखरत नू तबाह ना कर लोगो कुरान दियां आयतां कन्ना विच पईयां ने अल्लाह ने बीमार रूह नू शिफावां अता कर दित्तियां ने और लोगो वही फुज़ैल जिदे इलाके दे अंदर लोग डर दे नहीं शिवड़ दे हुण ओदे कोल आके रिम दे ने नाले खाना खांदे ने नाले कुरान पढ़ दे ने नबी दियां हदीसां याद कर दे ने अगर रूह नूं शिफा मिली है ते बोलो अल्लाह दे कुरान दी वजह नाल क्यों ना मिलदी अल्लाह फरमांदे ने वानु नज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउ व रहमतु लिल मुमिनी अल्लाह दा कुरान जिस्मानी शिफा बन के रूहानी शिफा बन के आया है कुरान अल्लाह दी रहमत बन के आया है कुरान हदायत बन के आया है मेरे उनवान मेरे मौजू दे मुतालिक कुरान शिफा वे लोगो किताबुल हयान दे अंदर मैं वाकया पढ़े आए एक बंदा है अल्लाह दा वली है अल्लाह दी इबादत करने वाला मजदूरी कर कर के इनू अल्लाह ने दो बेटियां अता कीतियां ने अपनी बेटियां अपने अहलो आयाल दी आयादत करने वाला है मजदूरियां कर कर के इन्हां दे खान पीन दा बंदोबस्त करने वाला लोगो याद रखियो है पैसियां ते घमंड करने वालो है पैसियां ते तकबर करने वालो अज गड्डी तेरे थले आ गई है रिश्तेदारां नूं भुलण वाले आ बंदे नूं बंदा ही नहीं जानदा याद रखी तिल कल अयाम नो दा विलुहा बैनन्नास दिन अल्लाह फेर दिंदा है इन्हां बादशाहां दे दिन भी फेरन ते मेरा रब कादर है इन्हां दौलतमंदां दे दिन फेरन ते भी अरशां वाला रब कादर है यारो वेंदे नहीं जे ऐ कखां तू होले बंदे ऐ मजदूरियां करन वाले अल्लाह दी रहमत दा छट्टा वजदा है अल्लाह लक्कां नहीं करोड़ां पति बना दे लोगो देंदे नहीं अरबां विच खेलन वाले गड्डियां झूटन वाले अल्लाह दी अजमाइश आई दिन बदल जांदे ने गलियां दे कखां नालों हौले बन जांदे ने लोगो मर्जियां मेरे खालिक ते मालिक दियां ने जिन्नू चावे दौलतमंद बना दे अजमाइश दे अंदर मुबतला कर दे अल्लाह दा वली है अल्लाह दी इबादत करन वाला मजदूरियां करन वाला अपने बीवी बच्चियां दे खान पीन दा इंतजाम मुख्तर जिया करन वाला अल्लाह दियां अजमाइशां भी ते नेक बंदियां ते आया कर दियां ने अल्लाह ने बीमारी दे अंदर मुबतला कर देता है लोगो बीमारी ऐसी आ गई के बीमारी ऐसी कले पल गई के एदियां दवाई एदे जनाब इलाजो मालिज दा खर्चा भरदा गया इस बंदे अल्लाह दे वली ने अपनी जुबान तो अपने रब दे गिले शिकवे नहीं कीते
अपने रब दियां शिकायतां नहीं लगाइयां, ए अपना नमाज़ां पढ़दा ही आ। अयो हल्लाजीना आ मनुस्ताइनो बिसबरी वसला इन्नल्लाह मा साबिरी। बीमारी साढ़े घर ही आनी सी, असी जदों दे जम्मे आ तंदुरुस्ती नहीं होए, पता नहीं रब ने साढ़े कोलों की लैना। माज़ अल्लाह अस्तगफुरुल्लाह। ओ मोमन बंदा सबर करदा ते नमाज दे नाल अपने अल्लाह कोलों मदद मंगदा है। अल्लाह दा वली बीमार है, हजरात इलाज वास्ते घर पैसे कोई नहीं, यारां बेलियां कोलों पैसे जमा करदा है, उधार लैंदा है, ए कर्ज जमा करदिया अपना इलाज करवांदा है। लोगो गल ध्यान नाल सुनन वाली जे, ताके तेरे मेरे दिल दी दुनिया बदल के रह जाए। अल्लाह दिया अजमायशां ते साडा किरदार केंज दाए। लोगो अल्लाह ताला दिया अजमायशां ने बीमारी दे अंदर दिन ब दिन इजाफा हुंदा जा रहा है, इन्ने कर्जे चुक चुक के मकरूज हुंदा जा रहा है, कर्जे दे भार दे थले दबदा जांदा है। लोगो एक वेला ऐसा आया, एक घड़ियां ऐसियां आईयां ने, ऐ बेटियां दुआवां करदियां ने, हाथ चुक के इल्तिजावां करदियां ने, एक वेला ऐसा आया कि सावां वाली डोरी टुटदी नजर आ रही है। पता लगदा है, इंज महसूस हुंदा है कि जिवें हुण ज्यादा देर दुनिया ते नहीं रह सकांगा। इन्हें अपनियां बेटियां नू अपने करीब बुलाया, वाह मैं सदके ते कुर्बान जावां, इस अल्लाह दे वली दी नसीहत तू अपनियां बेटियां नू आंदा है। ए मेरी ओ बेटियो, अगर कोई पूछे ना कि कर्जा किवें चढ़ गया है, अपने रब दे गिले शिकवे ना करे आजे, अपने रब नू मेने ना मारे आजे, बल्कि सबर करे आजे, अरशां वाला रब कोई हल कड देवेगा। ऐ बेटियो दूसरी नसीहत इस बाप दी पल्ले बन ले आजे, मैं दुनिया दियां दौलतां तुहाडे वास्ते नहीं छड़ियां, मैं दुनिया दा मालो मता छड़ के नहीं जा रहा, पर बेटियो मैं तुहानू कुरान दियां हाफजा बना के जा रहा हां। इस सारी कायनात दियां दौलतां कुरान दे एक हरफ तो कुर्बान कर दईए, अल्लाह दी कसम उहदा हक नहीं जे अदा हो सकदा। इस बजुर्ग ने अपनी बेटियां नूं नसीहतां फरमाईयां ने, हुण मौत दा वेला करीब है, अल्लाह ने कलमा नसीब फरमाया, दुआ करो अल्लाह तेनू मैनू भी मौत दे वक्त कलमा नसीब फरमा दे। कलमा जुबान तो जारी है, अपने अरशां वाले रब दी मुलाकात दा सफर शुरू है। लोगो बेटियां आंसू बहा रहियां ने, बाप दी जुदाई ने इन्हां बेटियां नूं गमगीन कर दिता है। ओ बेटियां वाले बैठे हो, जान दे ना इन्हां बेटियां नूं अल्लाह ने किन्ने नरम दिल दिते ने। ऐ मापे ऐ सत समुंदर पार भी होण, उन्हां दे सदमियां ते तड़प जांदियां जे, उन्हां दे गमां ते बेचैन हो जांदियां ने। पता चल जाए मेरा वीर जख्मी हो गया है, पता चल जाए मेरे अबू दी तबीयत खराब है। हजरात बेटियां खाना पीना छड़ देंदियां जे, दुआ करो अल्लाह जिन्हां कोल बेटियां कोई नहीं, अल्लाह बेटियां अता फरमा दे। बेटियां दो ने कुरान दियां हाफिजा ने, बाप दी जुदाई ने गमजदा कर दिता है, चेहरा मुरझाया मुरझाया। लोगो अल्लाह दी अजमाइश आ जांदी है, ऐ जिन्ना कोलो कर्जे ले ने ए मैयत दे सराणे खड़े हो जांदे ने, आंदे ने असी ते कर्जा लैना ते मैयत नू उठाउन देना। ओ यारो मैं हाथ जोड़ के अल्लाह दा वास्ता दे के कहना चाहना वां,
दुनिया जहान दे लोगो किसे दी गुरबत दा मजाक ना उड़ाया जे और किसे मजबूर लाचार बंदे बेबस दा मजाक ना बनाया जे। कर्जा देन वालियो मेरे नबी दी हदीस नोट करके ले जाओ और किसे खुश किस्मत ने एक मजबूर नू कर्जा दे दिता है, उन्हें वादा कीता है उस वादे तक कर्जा नहीं दे सकिया। ए जिन्नी देर लेट करेगा, हजरात 10 दिन लेट कीता है, 5000 रुपया कर्जा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने ओ बंदे आ तू मेरे बंदे ते सख्ती नहीं करदा, तू ओदी मजबूरी ते आके जबर नहीं करदा। मैं रब्बुल आलमीन जिन्ने दिन लेट होणगे मैं रोजाना ही तेरे नाम है अमाल अंदर ओ नहीं पैसियां दे सदका करन दा सवाब दर्ज करदा रवांगा। और कई बद नसीब आकड़े आकड़े आंदा है जनाब असी मैयत नहीं उठान देनी, ऐ जब तक साडा कर्ज ना दिता जाए, ऐ मकान जेड़ा इना यतीम बच्चियां दे सिर ढकण वास्ते सी इना जालिमां ने मकान छीन लिया। लोगों नौजवान दो बेटियां में ऐ रात दियां तरीखियां में जरा तसव्वुर दी दुनिया दे अंदर जाके सोचे आजे ऐ किस कदर अल्लाह दी अजमाइश है। इन्होंने अपना साजो समान चुकया, चंद कपड़े थैले दे अंदर पाए, चंद बर्तन थैले दे अंदर पाए, ऐ खुले मैदान दे अंदर बैठ जांदियां ने, ऐ ग्राउंड दे अंदर बैठियां ने। यारो एक बंदा गुजरन वाला गुजरे आए, आंदा बीबी ओ खैर ते है वेना, इन्होंने अपना दुखड़ा सुनाया है। आंदा इस पिंड दी एक नुकरे चले जाओ, उते एक बंदा है हाजी साहब है, हज करदा है हर साल, आ बंदा शायद तुहाडी मदद कर सके। ऐ लोगो गल ध्यान नाल सुनया जे ताके तेरे दिल दी पंजर जमीन इस वाके नूं सुन के नरम हो जाए। लोगो ए बीबियां जांदियां ने इस हाजी कर, ए हाजी पिंड दा चौधरी है, दरवाजे ते दस्तक दीती है, अल्लाह वाले आ परेशान, भुख ने बड़ा सताया है, नींद दा गलबा भी आ चुकया है, कलियां तनहा औरतां रात रहण वास्ते कोई जगह मिल जाए, पेट भरण वास्ते कोई खाना मिल जाए। लोगो हाजी साहब ने इनकार कर दिता है, दरवाजियों धक्के दे के दरवाजा बंद कर देता है। हाय अल्लाह मेरी तौबा, बद नसीबा तू इन्हां नूं धक्के नहीं दिते, अल्लाह दी रहमत नूं धक्के दे के दरवाजा पिया बंद करना है। ए बीबियां आईयां फिर गम जदा हो के उसे जगह ते बैठ जांदियां ने। ओ कोई बंदा वापस आया, उन्हें वेखिया बीबियां फिर उत्थे बैठियां ने, आंदा बीबी ओ मैं तुहानूं ओदे घर कल्या सी, आंदियां ने उन्हें जवाब दे दिता है, आंदा हुण मैं एक होर बंदे वल घलना वा, है गैर मुस्लिम में कलमा नहीं पढ़िया पर है बंदा बड़ा ही चंगा, इंसानियत दे अंदर लोगो यतीम बच्चियां हाफिज़े कुरान इस गैर मुसलमान दे दरवाजे ते दस्तक दीती है। इना गैर मुसलमान ने अहलम वसहलम मरहबा के आए, इना ने खानू खाना दिता है, पान नू कपड़े दिते ने, रहन नू जगह भी दे दीती है। हुण रात दियां तरीखियां में इशा तो बाद दा वेला है, ए खाना खा के बिस्तर ते लेट जांदियां ने, ए गैर मुसलमान दा टोला सारी रात जागदा है। एक पुत्तर आंदा है अब्बा जी की गल केड़ी चीज सौ नहीं देंदी, आंदा है वे पुत्रो
मुसलमाना दे कोल एक कलाम ऐसा एक किताब ऐसी है और मुसलमाना दी आदत है तहज्जुद दे वेले उठ के उस कुरान दियों तिलावतां कर देने। मैं बेचैन मैनू अगर नींद नहीं आ रही, अगर मेरी बेकरारी दे अंदर इजाफा है, आज मुसलमान चल के घर आ गए ने, असी ओ कलाम सुनने पता करिए कलाम किदै ते कितनी को लज्जत है। लोगो सारे दिन दियां भुखियां ए सारा दिन दी थकावट ए गम ज़दा बीबियां मुसल्ले ते तहज्जुद दे वेले खड़ियां ने, मुसल्ला बिछांदियां ने ते अवा हाथ बन के पढ़ दियां कौन गियां यासीन वल कुरान हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम। पढ़दियां हो गया अर्रहमान अल्लामल कुरान खलकल इंसान अल्लामहुल बयान। कुरान दियां तिलावतां कर दियां में नाले आंसू बहाई जांदियां ने, यार कैसा मंजरी हाफ़िज़े कुरान बेटी अंदर मुसल्ला बिछा के कुरान पढ़ के रोई जांदियां ने। खैर मुसलमान दा टोला बुवियों बार बह के कुरान सुन सुन के आंसू बहाई जांदे ने। लोगो ए कुरान दियां ऐतां ने इन्हां कन्नां दे रस्ते जाके इस बीमार रूह नूं ऐ दवाई बन के एदे अंदर गर्दश कीतियां ने। इन्हां ऐतां ने इन्हां दी रूह नूं शिफावां दित्तियां ने। ऐ सुबह फजर दा वेला होया इन्हां दरवाजा खोलिया, ऐ सारे गैर मुस्लिम घर वाले ऐ कुरान सुन के पिघले पे ने, नाले आंदे ने अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु। कलमा पढ़ाओ मुसलमान कर लवो, अल्लाह ने दो बेटे दिते ने, असी उन्हां दा निकाह तुहाडे नाल कर देने आ। लोगों मैं दसना चाहना इस रूह दे अंदर जेड़ी बीमारी सी उन्हों शिफा किवें मिली है। वानु नज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। अनेकी करन नु दिल ना करे, नमाज पढ़न नु दिल ना करे, उठ के वुजू बना के एक दफा कुरान दियां तिलावतां तू कर लिया कर, अल्लाह इस बीमार रूह नु शिफावां अता कर देगा। और गल मुकदी मुका दें यारो, किसे दा यार कोई होएगा, किसे दा यार गनी होएगा, किसे दा यार सफी होएगा, किसे दा यार चौधरी होएगा, ओहदेदार होएगा, ओहदे नसीबे दे क्या कहने। जिहदियां यारियां अल्लाह दे कुरान नाल लग गईयां ने। और बड़ी प्यारी बात बड़े तरीके नाल समझाई है, हम नयारी नाल कुरान दे लाले तू अपने सुते हुए नसीब जगा ले तू, दिन रात कुरान पढ़िया कर, राजी रब रहमान करिया कर, और चनती दर्जियां ऊपर चढ़िया कर, पढ़ कुरान ते दर्जे पा ले तू, यारी नाल कुरान दे लाले तू, एक हर्फ पढ़े पढ़ाएगा, एक हर्फ पढ़े पढ़ाएगा,
दस नेकियां रब कोलों पाएगा। ओ पीछे जन्नतियां लिखिया जाएगा, पढ़ कुरान ते दर्जे पा ले तू। अच्छो पढ़न कुरान जांदे ने अगे भज भज फरिश्ते आंदे में, पर पैरां हेठ बिछांदे ने इना परां उते कदम टिका ले तू। अल्लाह दा कुरान शिफा है लोगो, कुरान शिफा उदू बनेगा जो कुरान तुहाडी जुबाना तो जारी होएगा। तुहाडी जुबान दी लज्जत, तुहाडी जुबान दा विरत अल्लाह दा कुरान बनेगा। ए जिस्मानी शिफा भी कुरान अंदर है, ए रूह दी शिफा और गजा भी अल्लाह दा कुरान है। लोगो जो रूह बीमार हो जाए, जो नेकी करन नू दिल ना करे, कुरान दियां तिलावतां करो, अल्लाह शिफा देगा। जो रूह नू जंग लग जाए, इनू कुरान दियां सूरतां दा रेग मार लाया करो, अल्लाह इनू चमका के रख देगा। अल्लाह दे कोल दुआ है कि अल्लाह जो सुनिया सुनाया सब तो पहले मैनू, फिर सानू सबना नू इस ते अमल दी तौफीक अता फरमा।